નમસ્કાર, આપ જોઈ રહ્યા છો ન્યૂ ભારત ન્યૂઝ અને હું છું દ્રુવી. રાજકોટ ખોડલધામ ટ્રસ્ટ દ્વારા અમરેલી ગામે કેન્સર હોસ્પિટલનું નિર્માણ કરવામાં આવશે. તેત્રીસ એકર માં પ્રથમ ફેઝમાં 220 બેડની કેન્સર હોસ્પિટલ નિર્માણ પામશે. ટાટા મેમોરિયલ ટ્રસ્ટના અધ્યક્ષ શ્રી ડોક્ટર રાજેન્દ્ર બડવેના માર્ગદર્શનમાં સર્વજ્ઞાતી માટે 3 વર્ષમાં આ હોસ્પિટલ કાર્યરત થઈ જશે. આ હોસ્પિટલમાં ગરીબ માણસો માટે તમામ સુવિધાઓ ફ્રી તેમજ ટોકન દરે પણ સુવિધાઓ અને સારવાર અપાશે

कर्करोग की मात्रा बढ़ रही है और वो उसका कारण ये है कि अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है अर्बनाइजेशन तो होने वाला ही है तो अर्बनाइजेशन के कारण जो हमारे गांवों में इसकी मात्रा हर एक लाख लोगों में चालीस है ये जैसे अर्बनाइजेशन होगा हर एक लाख लोगों में सौ लोगों को कर करोगे जो तो आज जो परिस्थिति है इसका डबल से भी ज्यादा कर्क रोग बढ़ने वाला है, तो इस अस्पताल की तैयारी ये रहेगी कि अगले 40 साल में जितने भी कर्क रोगी बढ़ेंगे ये सब की ट्रीटमेंट यहाँ हो सकेगी और सौराष्ट्र में जितने कर्क रोगी उनको सौराष्ट्र के बाहर जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी कर्क रोग बढ़ने की वजह क्या है जैसे आप देखा जाए कि हमारे शहरों में हर एक लाख लोगों में सौ लोगों को कर्क रोग होता है इंग्लैंड अमेरिका में यही नंबर 360 है हर एक लाख लोगों में तो हमारे से बहुत ज्यादा कर्क रोग वहां है कारण दो महत्वपूर्ण कारण है उसमें एक तमाकू और दूसरा स्थूलता ओबेसिटी मोटापा जितना बढ़ता है उतना कर्क रोग बढ़ता है मोटापा जितना बढ़ता है उतना ब्लड प्रेशर बढ़ता है मोटापा जितना बढ़ता है उतना डायबिटीज बढ़ती है तो सब दुखों की एक दवा है यदि वजन कम करें तो क्या क्या लोगों को प्रिकॉशन लेना चाहिए इसके लिए आप आज देखा जाए तो खाने की चीजें इतनी है कि भूख क्या है या हमारे बच्चों को बिल्कुल पता नहीं है अब स्कूल में चले जाइए सब बच्चे गोल मटोल हैं और हर माँ वही यही कहती है कि बच्चा खाता नहीं है ऐसे कैसे हो सकता है बहुत इम्पोर्टेंट ये है कि आउटडोर गेम्स हर रोज एक्सरसाइज ये करना बहुत जरूरी है और खाने में समझो बहुत बढ़िया चीज ये कि अच्छा ब्रेकफास्ट करे अच्छा लंच करे डिनर बंद कर दे चालीस साल के तो बाद मैं डॉक्टर बर्डवे एक्स डायरेक्टर टाटा मेमोरियल सेंटर आज मैं प्रोफेसर एमेरिटस हूँ टाटा मेमोरियल सेंटर કેન્સર હોસ્પિટલ અને રિસર્ચ આજે મુખ્ય કરવામાં આવ્યું આ હોસ્પિટલ રાજકોટ નજીક અમરેલી ગામે થવા જઈ રહી છે તેતાલીસ એકરની આ જગ્યામાં પહેલા ફેઝમાં તેત્રીસ એકરમાં આ કામ શરૂ કરવામાં આવશે આનું તેત્રીસ એકર માં લગભગ ચાર લાખ સ્ક્વેર ફીટનું કામ પહેલા ફેઝમાં કરવામાં આવશે આની અંદર